दोस्तों, ब्लू बटिंग नाम के पंछी मैक्सिको और अमेरिका के जंगलों में पाए जाते हैं। आपको बता दें कि ये पंछी खूबसूरत तो होते ही हैं, इसके साथ ही ये पंछी अपनी आवाज में किसी भी इंसान को अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। ये पंछी भोजन में बीज और कीड़ों का सेवन करते हैं। आपको बता दें कि ब्लू बटिंग नर पंछियों का रंग नीला होता है, जबकि मादा पंछियों का रंग लाल भूरा होता है। इन पंछियों की समय अवधि लगभग 10 वर्ष की होती है। माउंटेन ब्लू बर्ड। दोस्तों, ये पंछी अपनी लंबी पूंछ और लंबे पंखों के कारण ज्यादा ही प्यारे लगते हैं।